Hello, welcome to Arvind Singh Academy. Today we are going to discuss a few more questions related to permutation. This is video lecture number 11 and I hope you have already watched from part 1 to part 10 before watching part 11. Let me write few questions and thereafter we will discuss some more topic today. But before that, some questions. Here are the questions. How many ways a person can send invitation to his 6 friends if he has 4 servants to send messenger, sent invitation. Yes. This is the question. One question, very simple. Just to start and initiate today, I have given this question. 6 friends को invitation भेजना है और उनके पास कितने लोग हैं? तो उनके पास हैं 4 servant. तो क्या करें? कैसे होगा? ये 4 to the power 6 होगा कि 6 to the power 4 होगा? Usually place to the power 3. हमने बताया था कि यहाँ पे place to the power 3. Place क्या है? और किसको place समझे? और कैसे समझे? ऐसे समझो. पहले servant के जरिए, पहले friend के यहाँ invitation भेजने के लिए किसको भेज सकते हैं? 4 servant हमारे पास हैं. उनमें से हम किसको भेज सकते हैं? चारों में से किसी एक को भेज सकते हैं. तो फर्स्ट फ्रेंड के यहां इनविटेशन भेजने के कितने तरीके हो सकते हैं? देयर आर 4 वेज. एनी वन ऑफ द 4 पर्सन कैन बी सेंड इनविटेशन. किसी भी के भी जरिए इनविटेशन भेजी जा सकती है. एनी वन ऑफ देम कैन बी सेंड फॉर इनविटेशन. सो देयर आर 4 वेज टू सेंड इनविटेशन टू द फर्स्ट फ्रेंड. Each friend, second friend क्या invitation भेजने के कितने लोग हैं अभी available? अभी भी 4 लोग हैं, इनमें से किसी को भी भेज सकते हैं. तीसरे के यहाँ भी 4 में से किसी को भेज सकते हैं. चौथे के यहाँ भी 4 में से किसी को भी भेज सकते हैं. तो invitation can be sent by in to each one of the friend in 4 ways. सबके यहाँ 4-4 तरीके से invitation भेजे जा सकते हैं. पहले friend के यहाँ 4 में से किसी को भेज सकते हैं. दूसरे के यहाँ भी 4 में से किसी को भेज सकते हैं. तीसरे के यहाँ भी 4 में से किसी को भेज सकते हैं. चौथे के यहाँ भी, सबके यहाँ 4-4 तरीके से इनविटेशन भेज सकते हैं. तो कितने आंसर होंगे? आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का कि ईच इनविटेशन कैन बी सेंड बाय, ईच इनविटेशन कैन बी सेंड बाय any one of 4 servant, and therefore total number of ways in which invitation can be sent is 4 into 4 into 4 into 4, because invitation सबके यहाँ भेजना है, that is 4 to the power 6, that is 2 to the power 12, means 4096. That will be answer. So 4096 way से invitation भेजी जा सकती है. दूसरा question लेते हैं आज का. A set of 5 true false question. True false question are given to students for test. In a class. Each student has answered all the questions. But neither
either of any two students has given the same sequence of answer, nor any one of them has given all correct answer. What will be the maximum number of the students in the class? This is a question, right? We have posed for this question. A set of 5 true false questions given to the students for test in a class. Each student has answered all the questions, but neither of any two students has given the same sequence of answer, nor any one of them has given all correct answers. What will be the maximum number of students in the class? That is a question. We have to answer this question. So, what is that? True false question means answer can be either true or false. So, each question can be answered in two ways, either true or false. The another thing is, a student can leave the question, but here it is already mentioned that each student has answered all the questions. So, किसी ने answer छोड़ा नहीं, किसी ने question छोड़ा नहीं, सबने सबके answer दिए हैं, इसलिए उस option को हम नहीं consider कर सकते. हम consider करेंगे कि सबने answer दो तरीके से दिया होगा, या तो question का answer true लिखा होगा, या false लिखा होगा. True को true लिखने से right answer होगा, फॉल्स को फॉल्स लिखने से राइट आंसर होगा. तो आंसर की दो कैटेगरी होगी, या तो आंसर राइट होगा या आंसर रॉन्ग होगा. सो इन दैट केस ईच क्वेश्चन कैन बी आंसर इन टू वेज. ईच क्वेश्चन कैन बी आंसर इन टू वेज. क्वेश्चन कैन बी इधर ट्रू और क्वेश्चन कैन बी इधर फॉल्स. सो ईच क्वेश्चन कैन बी आंसर इन टू वेज. इट मीन्स 5 क्वेश्चन कैन बी आंसर. सिंस each question can be answered in two ways, solution I am writing here. Each question can be answered. Question can be answered in two ways. Either true or false. P for true or false. So therefore, we have to answer all 5 questions. 5 questions can be answered. Answered in 2 into 2 into 2 into 2 into 2, that is 32 ways. Each question can be answered in 2 ways. So 5 questions can be answered in 32 ways. सबको दो तरीके से आंसर दे सकते हैं. 5 क्वेश्चन सबको आंसर देना है, पहले को भी एंड दूसरे को भी एंड तीसरे को भी एंड चौथे को भी एंड पांचवे को भी. इसलिए हमें क्या करना चाहिए, मल्टीप्लाई. तो हर एक क्वेश्चन को आंसर देने के दो तरीके हैं, इसलिए 5 क्वेश्चन को आंसर देने के तरीके हो गए 32. लेकिन इन सब आंसर का जो सीक्वेंस होगा, 32 डिफरेंट टाइप के लोग आंसर दे सकते हैं, 32 वेज ऑफ आंसरिंग दिस क्वेश्चन. तो अगर क्लास में 32 बच्चे होते तो सब अलग अलग आंसर लिख सकते थे. अगर 32 से ज्यादा बच्चे होंगे तो वो क्या करेंगे, वो किसी न किसी की आंसर को लिखेंगे इन्हीं 32 में से, इन्हीं 32 में से. तो जो आंसर लिखेंगे वो किसी न किसी बच्चे से टैली करेगा. तो यहां पर कह रहा है कि किसी भी दो बच्चे का, neither any two students has given the same sequence of answer, किसी ने भी दो बच्चों ने एक जैसे आंसर नहीं लिखे. It means all of them has written the different answer. So 32 different way to write answer. लेकिन उस 32 में से एक आंसर जो होगा, एक आंसर का जो सीक्वेंस होगा, उसमें सारे करेक्ट होंगे, ऑल करेक्ट.
एक आंसर ऐसा सीक्वेंस होगा जिसमें ऑल करेक्ट होगा वो किसी ने नहीं दिया। इसका मतलब क्लास में मैक्सिमम 31 बच्चे हो सकते हैं जिन्होंने डिफरेंट आंसर दिया होगा। तो ऐसे हम कह सकते हैं कि क्लास में कितने बच्चे होंगे, बट वन ऑफ द आंसर हैज वन ऑफ द सेट ऑफ आंसर हैज ऑल करेक्ट आंसर व्हिच इज नॉट गिवन बाय एनी वन ऑफ देम एंड देयरफॉर वन आंसर बट वन सेट ऑफ आंसर One set of answer has all correct answer, which is not given by anyone, which is not given by anyone, given by any one of them, any one of them. Okay? And therefore, total number of ways in which answers can be given, which is not all correct, all correct will be 32 minus 1, 31. And therefore, number of maximum number of a student in the class would be maximum number of a student will be in the class is 31, right? 31 students can be maximum number in the class. अगर इस क्वेश्चन में ऐसा दिया होता कि किसी ने सारे सही आंसर नहीं दिए और किसी ने सारे गलत आंसर नहीं दिए तब कितने बच्चे होते? 30। सारे सही करने के एक तरीके हैं और उसके अपोजिट आंसर दे दिया जाए तो सारे आंसर क्या हो जाएंगे? गलत। तो सारे सही करने के एक तरीके हैं, सारे गलत लिखने के भी एक तरीके हैं। अगर किसी ने सारे सही नहीं किए, किसी ने सारे आंसर गलत नहीं किए, तब आंसर क्या हो जाएगा? 30। लेकिन इस क्वेश्चन में लिखा है किसी ने सारे सही नहीं किए, इसका मतलब कितने बच्चे थे क्लास में अधिकतम? 31 बच्चे क्लास में मैक्सिमम होंगे जिन्होंने अलग अलग आंसर दिए होंगे। थोड़ा सा इसको और ज्यादा एनालिटिकल समझते हैं कि मान लो कि सब क्वेश्चन के आंसर ट्रू फॉल्स दे रहे हैं और क्वेश्चन सेटर ने ऐसा सीक्वेंस बनाया कि सारे क्वेश्चंस के आंसर ट्रू है, मान लेते हैं, राइट। ये अगर उसने बना दिया कि सब ट्रू थे तो जिन्होंने ये आंसर लिखा होगा उसका सारे सही होंगे और ये आंसर किसी बच्चे ने नहीं लिखा। तो अगर हम सारे का आंसर फॉल्स लिख रहे हैं सबका, तो क्या हो जाएगा? ये सारे के सारे गलत हो जाएंगे, नहीं? इस तरीके से अलग सेट ऑफ आंसर होंगे, किसी के चार सही होंगे, फोर ट्रू वन फॉल्स, राइट, ट्रू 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 फॉल्स ट्रू, कौन सा आंसर हो सकता है? ट्रू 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 फॉल्स ट्रू ट्रू। छठा सीक्वेंस हो सकता है ट्रू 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 फॉल्स ट्रू ट्रू ट्रू, लाइक दिस। इस तरह से 32 तरह के आंसर बनेंगे, 32 तरह के डिफरेंट वैरायटी के आंसर बनेंगे। क्वेश्चन सेटर ने कोई एक आंसर सेट किया होगा, मान लो कि क्वेश्चन सेटर ने यही आंसर सेट कर दिया, ये वाले जो लिखेगा उसका सारे ऑल करेक्ट होंगे, लेकिन ये किसी ने नहीं लिखा, तो बाकी 31 डिफरेंट आंसर कोई ना कोई जरूर लिखेगा और किसी के एक दूसरे से टैली नहीं करेंगे। तो क्लास में कितने अधिकतर बच्चे हो सकते हैं? 31। लेकिन अगर ऐसा लिखा होता, अल्लाह इस क्वेश्चन में नहीं है कि किसी के सारे सही नहीं थे, किसी के सारे गलत नहीं थे, तब बताइए कितने बच्चे थे? तब आपका आंसर होता कितना? 30। क्योंकि जिसने ये सारे सही करने के तरीके हैं, तो इसका उल्टा जहां ट्रू है वहां फॉल्स लिख दूं तो सारे के सारे गलत हो जाएंगे। तो सारे सही करने के एक तरीके, सारे गलत करने के एक तरीके, इसका मतलब हुआ कि दो तरीके से सारे सही और सारे गलत किए जा सकते हैं। अगर ऐसा क्वेश्चन में लिखा होता कि किसी के सारे सही नहीं है, किसी के सारे गलत नहीं है, तो ऐसी स्थिति में आंसर 30 होता, बट इस क्वेश्चन में आंसर 31 होगा क्योंकि इसमें एक ही रिस्ट्रिक्शन है। ठीक है, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है,
क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन लेते हैं, ए सूटकेस लॉक इज मेड ऑफ थ्री सर्कुलर रिंग्स नंबर फ्रॉम 0 to 9। It can be opened by a fixed sequence of numbers. Sequence of numbers. Right? What is the maximum? What is the maximum unsuccessful attempts can be made to open the lock? Open the lock. What is the maximum unsuccessful attempt that can be made to open the lock? Right? What will happen is, एक circular ring है, इसमें numbers है 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ऐसे, right? ये आपने suitcase का lock देखा होगा, 3 circular rings, ring होते हैं, जो घुमा घुमा के हम उसे lock करते हैं और खोलते भी हैं। तो एक circular ring है जिसपे 10 digits हैं। ऐसे ही अगर दूसरा सर्कुलर रिंग हो, दूसरा सर्कुलर रिंग हो उस पे भी 10 डिजिट होंगे, और तीसरा सर्कुलर रिंग होगा उस पे भी 10 डिजिट होंगे, सब पे 10 डिजिट होंगे। तीन सर्कुलर रिंग है और यहां सब पे नंबर्स लगे हुए हैं, इसमें भी आप मान लीजिए कि 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 5 6 7 8 9 10 ऐसा कुछ है, ठीक है। इसमें भी दूसरा वाला जो है उसमें भी है आपका कुछ नंबर्स इसी तरह से बना हुआ है, 1 2 like this 1 2 3 4 5 6 7 8 9 or 10 like this 9 इस तरह से, तो 6 7 8 9 इस तरह से इसमें भी बना हुआ। तो ये सब नंबर्स पे 10 10 लिखा हुआ। आप पहली रिंग को कितने तरीके से, ये एक साइन बना होता है, लाइन बनी होती है जिसके सामने अगर सारे नंबर्स की सीक्वेंस सेम फिट हो जाए तो लॉक खुल जाता है। पहली रिंग को अरेंज करने के कितने तरीके होंगे, पहले रिंग पे 0 से लेके 9 तक कितने डिजिट है, 10। 10 डिजिट को में से किसी को भी यहां इस रो के सामने लाया जा सकता है। तो पहली रिंग को अरेंज करने के घुमा घुमा के 10 तरीके होंगे। There are 10 ways in which first ring can be arranged. पहली रिंग को अरेंज करने के 10 तरीके होंगे, दूसरी रिंग को अरेंज करने के भी 10 तरीके होंगे, तीसरी रिंग को भी अरेंज करने के लिए 10 तरीके होंगे। तो सॉल्यूशन होगा, each ring can be arranged in 10 ways. Each ring can be arranged in 10 ways. So therefore, Three circular rings can be arranged together. एक साथ अरेंज करना है तो क्या करूं, मल्टीप्लाई करूं, यस, 10 × 10 × 10 दैट इज 1000 वेज। 1000 तरीके से, 1000 वे से ये अरेंज किया जा सकता है, 1000 तरीके से इसको अरेंज किया जा सकता है। और 1000 तरीकों में एक तरीका ऐसा होगा जिससे कि ये खुल जाएगा। मान लीजिए किसी ने नंबर रख दिया 370, तो पहले रिंग का 3, दूसरे रिंग का 1, 7 और तीसरे रिंग का 0 आएगा, तब जाके खुलेगा। ये है 7 × 10 अगर 0 रख दिया जाए 710 से खुलेगा। तो 710 एक सीक्वेंस हुआ, किसी और नंबर से हजार तरीके के नंबर अरेंज किए जा सकते हैं जिसमें से सिर्फ 710 से खुलेगा, बाकी 999 वैरायटी से नहीं खुलेगा। तो एक सीक्वेंस होगा जिससे कि
अनसक्सेसफुल अटेम्प्ट, अनसक्सेसफुल अटेम्प्ट, अटेम्प्ट दैट कैन बी मेड, अटेम्प्ट कैन बी मेड इज व्हाट 1000 माइनस 1 दैट इज 999 आंसर, दैट इज द आंसर. मैक्सिमम 999 टाइम्स इन रॉन्ग सर्कमस्टेंसेस अगर तकदीर बहुत खराब हो तो मैक्सिमम 999 डिफरेंट अटेम्प्ट करेंगे तो हो सकता है कि लॉक ना खुले, लेकिन हजारों बार में लॉक खुलेगा ही खुलेगा. ठीक है, अब डिफरेंट अटेम्प्ट है, ये डिफरेंट अटेम्प्ट है. अब तुम्हें ये नंबर 210 710 में खुल रहा है, अब 210 में तुम 100 बार ट्राई करो तो उसकी गिनती एक ही बार होगी. ठीक है ना, तुम मैक्सिमम 999, हो सकता है कि सारे नंबर्स आप 999 बार ट्राई किए, 710 को छोड़ के बाकी सारे कॉम्बिनेशन अपने ट्राई कर लिए तो हो सकता है कि ना खुले. तो मैक्सिमम ये हो सकता है कि 999 बार अटेम्प्ट करेंगे तो ताला नहीं खुलेगा, लॉक नहीं खुलेगा, लेकिन हजारवें बार में पक्का खुल जाएगा. ठीक है ना, तो कभी आपका सूटकेस का लॉक इस तरह से अगर गुम हो गया हो तो आप सीक्वेंस को लगातार ट्राई करें. ठीक है ना, कहीं ना कहीं जरूर खुल जाएगा, मे भी 100 बार में खुल जाए, मे भी 10 बार में खुल जाए, मे भी 500 बार में खुल जाए, लेकिन 1000 बार से ज्यादा आपको ट्राई नहीं करनी पड़ेगी, कहीं ना कहीं इसके बीच में खुलेगा. मैक्सिमम 999 बार आप सक्सेस अनसक्सेसफुल हो सकते हो. हो सकता है आप ट्राई करो दो ही बार में खुल जाए, तीन ही बार में खुल जाए, तो ये पॉसिबिलिटी है, श्योर नहीं है. मैक्सिमम ये हो सकता है कि 999 बार आप गलत ट्राई करो, उसके बाद आपका लॉक खुल ही जाएगा. ठीक है ना, तो रैंडम नहीं ट्राई करना चाहिए. इनके ये एक एक्स्ट्रा करिकुलर बात है कि अगर आपका लॉक का कोड भूल गए हैं तो आप रैंडम ट्राई करोगे तो आपका शायद न खुले. कितने देर में ट्राई करोगे, क्योंकि एक ही नंबर जो दिमाग में फिट हो जाता है उसे बार बार आदमी ट्राई करता रहता है, रॉन्ग नंबर, और कितनी बार में ट्राई करेंगे शायद ना खुले, लेकिन लगातार अगर ट्राई करें, जैसे आपको आइडिया हो कि हमारा नंबर 300 से 500 के बीच में है तो, या 300 से 400 के बीच में है तो 300 पे 301 302 करोगे तो आपको 100 बार अटेम्प्ट करने में पक्का खुल जाएगा. इतना ऐसा करने में आधा घंटा एक घंटा लग सकता है, लेकिन खुल तो जाएगा ना, और फिर आप इसे याद कर लो. ठीक है, अदरवाइज सूटकेस ले जाके तोड़वाने से लॉक बेहतर है कि आपका खुल जाएगा. इसलिए एटीएम का पिन कितने अंकों का बनता है, 4 डिजिट का. व्हाई, बिकॉज़ कि उस स्थिति में कितनी बार मैक्सिमम अनसक्सेसफुल अटेम्प्ट होगा, 10 × 10 × 10 × 10, यानी 10000 तरीके हो सकते हैं, 10000 डिफरेंट कॉम्बिनेशन हो सकता है, और 10000 डिफरेंट कॉम्बिनेशन ट्राई करने में बहुत वक्त लगेगा, इसलिए पासवर्ड जल्दी से क्रैक नहीं होगा. सूटकेस ले जाए कोई और 999 अनसक्सेसफुल अटेम्प्ट हो सकता है, इतना अटेम्प्ट करने में काफी वक्त लग जाएगा, तो इतना आसान नहीं होता. इसलिए ये 4 अंकों का एटीएम कोड बनता है ताकि कोई भी आसानी से क्रैक ना कर सके, लेकिन इसको भी 1000 बार में 10000 तरीके से कॉम्बिनेशन बन सकते हैं. इस 10000 कॉम्बिनेशन में आपका भी एटीएम का पिन कोई ना कोई कॉम्बिनेशन जरूर होगा, हर एक आदमी का होता है, और ये आसानी से क्रैक नहीं किया जा सकता, इसलिए इसको सिक्योर माना जाता है. और जो एटीएम पिन होती है, डेबिट कार्ड की पिन होती है, वो 4 डिजिट का रखा जाता है. ठीक है, इसलिए कोई चाहे तो इसे भी क्रैक कर सकता है, तरीके और भी है, बट वो आपके सब्जेक्ट के बाहर की बात है, इसलिए हम ऐसा क्वेश्चन लेते हैं. ठीक है, तो आई होप यू हैव गॉट इट एंड हाउ टू डील विद ऑल दिस क्वेश्चंस, यू आर एबल टू एनालाइज दिस. थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग दिस, एंड वी विल डिस्कस सम मोर क्वेश्चन. प्लीज कीप वॉचिंग आवर वीडियोज ऑन यूट्यूब. थैंक यू, गॉड ब्लेस.